आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी मेथी और चना दाल की पूरी रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। आप सब लोग को राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो यहाँ पे हमने लिया है 250 ग्राम मेथी और इस मेथी को अच्छा से चुन लेना है, बीन लेना है, क्योंकि इसमें खरपतवार भी रहता है। अभी मैंने आपको दिखाई वो था घास, तो सब बीन के निकाल लेना है और इसको अच्छा से बारीक बारीक कटिंग कर लेना है आपको। कटिंग करके और इसको अच्छा से वॉश कर लेना। अब इसको अच्छा से धुल लेंगे, धुल के साइड रखेंगे। यहाँ पे हमने लिया है चना। ये चना मैं रात को भिगो दी थी और भिगोने के बाद से ये चना मैं इसको मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड कर रही हूँ। इसमें थोड़ा सा मिर्चा और लहसुन डाल लेंगे और इसके बाद से इसको मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद से एक बाउल लेंगे और उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और ट्रांसफ़र करने के बाद से जितना भी मिक्सर जार में लगा है थोड़ा सा पानी डाल के उसको भी हम अच्छा से धुल के और निकाल लेंगे। और उसके बाद से हम जो ये मेथी कटिंग किए थे, धुल के रखे थे, तो इसको भी इसमें हम डाल लेंगे और डालने के बाद से इसको बहुत अच्छा से मिला लेंगे। और इसमें हम डालेंगे कुछ ड्राई मसाले, तो जैसे कि हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी और डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा डालेंगे हम इसमें गरम मसाला। कलर लाने के लिए हम लाल मिर्च डाल देंगे कश्मीरी वाला और इसको अब एक ही में मिला देंगे। नमक को अच्छा से मिला लिया है, सब में मिल गया है। तब यहाँ पे हम डालेंगे गेहूं का आटा। यहाँ पे आपको जितना पूड़ी बनाना है उतना गेहूं का आटा आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम 1 कटोरी गेहूं का आटा डाले हैं। अब इसको हम मिला लेंगे। हमने आटा तैयार कर लिया है, तो इसको ढक के रखेंगे 5 मिनट के लिए और उसके बाद से इसका बनाएंगे हम पूड़ी। तो ये बहुत नरम हो गया है, अभी पूड़ी बनाने के लायक हो गया है ये। तो छोटा सा डो लेंगे और पूड़ी के बराबर ही हम एक डो तैयार करेंगे और इसका बनाएंगे हम पूड़ी। तो बहुत ही अच्छा शेप देने के लिए हमने यहाँ कटोरी से कटिंग किया है, ताकि इसका जो शेप है बहुत ही अच्छा है। कटोरी से या गिलास से आपको कटिंग कर लेना है। आप बिना कटिंग किए भी बना सकते हैं, तो बहुत ही अच्छा ये फूल जा रहा है। इस पूड़ी को आप अचार के साथ खाएंगे तो भी अच्छा लगेगा। सबकी अपनी अपनी चॉइस है, किसी को कुछ पसंद है तो किसी को कुछ पसंद है। तो आपको पूड़ी जिसके साथ अच्छा लगता है उसके साथ आप खा लीजिए। ये पूड़ी आमरस जो बनता है उसके साथ भी बहुत अच्छा लगता है। हमारे वहाँ आमरस बनाया जाता है, वो पूड़ी के साथ खाया जाता है, तो आमरस के साथ भी ये पूड़ी बहुत अच्छा लगेगा। यहाँ पे हमने सर्व किया है आलू भुजिया के साथ। तो आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो आप एक लाइक ज़रूर करिएगा और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे भी सपोर्ट करिएगा। ऐसे ही न्यू रेसिपी देखने के लिए एक लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।